विदाउट आयल्स तुसी स्वीडन जा सकते हो। स्वीडन एक ऐसी कंट्री है जिस दे विच आयल्स एग्जेम्प्टेड है। जिहड़े बच्चियां दे आयल्स दे विचों बैंड्स नहीं आ रहे या घट ने, जिहड़े विदेश बहुत अच्छे एनवायरमेंट विच सैटल होना चाहते ने, जिन्हां दा गैप बहुत बढ़ चुका है और कैनेडा अप्लाई नहीं कर सकते, जिहड़े स्टूडेंट्स अपने स्पाउस नाल या बच्चियां दे नाल सेम फ्लाइट दे विच सैटल होना चाहते ने और जिहड़े बहुत अच्छी हैंडसम इनकम अर्न करना चाहते ने, तां स्वीडन ने एक बहुत अच्छा स्टडी प्लान खोल दिता है इंडियंस दे लई। बट स्वीडन दे विच अगर तुसी एवरेज ईयरली सैलरी नैट ते भी गूगल करो तो 46 लाख है। वन परसन कैन अर्न अप टू 46 लाख ऑन एन एवरेज, इंडियन दी मैं गल कर रहा हूँ। सो लिमिट एदी कोई भी नहीं। सो अगर तुसी काबल हो, बाहर जाना चाहते हो, गैप है, लो बैंड है और हाई क्वालिटी एजुकेशन गेन करना चाहते हो तो सानू जरूर मिलो। साल दे बच्चे नू छड़ के मां नहीं बाहर जा सकती, कैनेडा नहीं जा सकती, वो बहुत बड़ी कन्फ्यूजन है। सो स्वीडन सानू अलाउ करता है कि सेम फ्लाइट दे विच सेम डे मदर हर हस्बैंड एंड किड्स सेम डे दे कैन गो स्वीडन और इंडिया तो ही टैंपरेरी रेजिडेंट परमिट थानू इंडिया तो ही मिले। और स्वीडन का वीज़ा जिदा सानू पता है शेनिगर वीज़ा है और 26 कंट्रीज दे विच तुसी ट्रैवल कर सकते हो विद द सेम वीज़ा। एक्सटेंडेबल वीज़ा हुंदा है, उत्थे जाके तुसी बिजनेस खोलोगे तो तुहानू बिजनेस वीज़ा कन्वर्ट हो जाएगा, पीआर दे चांसेस होर ब्राइट। और उस दोनों जाने काम कर सकते ने स्वीडन दे विच, देर इज नो वर्क रिस्ट्रिक्शन जिवें कैनेडा च वर्क रिस्ट्रिक्शन ने या होर कंट्रिया दे विच भी है, स्वीडन विच ऐसा कोई वर्क रिस्ट्रिक्शन नहीं है। ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਪਾਊਸ ਫੁੱਲ ਟਾਈਮ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਡਿਊਰਿੰਗ ਯੂਅਰ ਸਟੇ। ਸਰ ਤੁਹਾਡੇ ਆਈਲੈਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬੈਂਡ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਨੇ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਗੈਪ ਜੋ 10 ਸਾਲ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ਲੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟਰੋਂਗ ਨਹੀਂ ਹੋ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਫੋਰਨ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸੈਟਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਸਟੱਡੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਦੇਖੋ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਇਸ ਸਮੇਂ ਲਵਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਜੋ ਇਸ ਸਮੇਂ ਜਗਰਾਓਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਔਰ ਨਾਈਸ ਪਰਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸੈਟਲ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ। ਕਾਫੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਰੈਕਮੈਂਡ ਕੀਤਾ ਵੀ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇ ਦੱਸਣ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਸਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲਓਗੇ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਣ ਜਾਵੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਫੁੱਲ ਫਲੈਜ ਸਵੀਡਨ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀਜ਼ਾ ਫੋਰ ਸਵੀਡਨ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕੈਨੇਡਾ ਲਈ ਐਲੀਜੀਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਇੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 5 ਬੈਂਡ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ, 5.5 ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਜੋ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ ਉਹ ਹੈ 6 ਬੈਂਡ ਈਚ ਤੋਂ ਨੀਚੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੋਨ SDS ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਜਿਸ ਦਾ ਸਕਸੈਸ ਰੇਟ ਆਲਮੋਸਟ 50-50 ਹੈ। SDS ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸਕਸੈਸ ਰੇਟ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਡੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਨੋਨ SDS ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕਸੈਸ ਰੇਟ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਪਾਊਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ 2-3 ਕਿਡਸ ਨੇ, ਜੋ ਹਾਊਸ ਵਾਈਫਸ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ 10 ਸਾਲ ਦਾ ਗੈਪ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਸੇ ਦਾ 8 ਸਾਲ ਦਾ ਗੈਪ ਹੈ, ਉਹ ਐਬਰੋਡ ਸੈਟਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਬਜਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾਣ ਜੋਗਾ। ਸੋ ਸਵੀਡਨ ਇਜ਼ ਦਾ ਆਨਸਰ ਟੂ ਆਲ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨਸ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਆਨਸਰ ਇੱਕ ਸਵੀਡਨ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਖੂਬੀਆਂ ਨੇ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਸੈੱਟ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ, ਲੋ ਬੈਂਡ ਸਕੋਰਸ, ਓਵਰਆਲ 6 ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, 5 ਈਚ ਔਰ 5.5 ਇਨ 1 ਔਰ 2 ਵਿਲ ਫਾਈਨ। ਇੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਬੈਂਡ ਨੇ ਜਾਂ 2 ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਨੇ, ਓਵਰਆਲ 6 ਨੇ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫਾਈਲ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਵੀਡਨ ਦੀ। ਸੈਕਿੰਡਲੀ, ਜਿਹੜੇ ਬੀਟੈਕ ਵਾਲੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੇ ਜਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਫਿਜ਼ਿਕਸ, ਕੈਮਿਸਟਰੀ, ਮੈਥਸ ਤੋਂ ਨੇ ਨੋਨ ਮੈਡੀਕਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਆਇਲਸ ਵੀ ਐਗਜ਼ੈਂਪਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਇਲਸ ਵੀ ਦੇਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਵਿਦਾਊਟ ਆਇਲਸ ਅਸੀਂ ਸਵੀਡਨ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੈਕਿੰਡਲੀ, 8 ਤੋਂ 10 ਸਾਲ ਦਾ ਗੈਪ ਈਜ਼ੀਲੀ ਅਕਸੈਪਟੇਬਲ ਹੈ, ਇਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਜਸਟੀਫਾਈਏਬਲ। ਥਰਡ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਚਾਂਸਿਸ ਨੇ। ਸਵੀਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਸਿਕਲੀ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਸਿਸਟਮ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, 1 ਈਅਰ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ 60 ਕ੍ਰੈਡਿਟਸ। ਤਾਂ ਅਗਰ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕ੍ਰੈਡਿਟਸ ਅੱਛੇ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਫਸਟ ਸਮੈਸਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸੈਕਿੰਡ ਸਮੈਸਟਰ ਦੀ ਫੀਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਵੇਵ ਆਫ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਫੁੱਲੀ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ, ਮਤਲਬ 5-6 ਲੱਖ ਤੱਕ ਦਾ ਉਹ ਫਾਇਦਾ ਲੈ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸਵੀਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ।
स्कॉलरशिप्स आर अवेलेबल फ्रॉम वेरियस यूनिवर्सिटीज फ्रॉम इंडिया एज वेल, बट इंडिया तो स्कॉलरशिप उस लेवल की नहीं लै सकते जिन्ना स्वीडन दे विच लै सकते हो तुसी, सो इट्स अप टू योर हार्ड वर्क। उस तो इलावा तुहाडी फैमिली सेम डे जा सकती है स्वीडन, तुहानू 6-7 और 8 महीने वेट करने की जरूरत नहीं है तुहाडे स्पाउस नू या किड्स नू। हुण अक्सर देखा गया है कि जिन्ना दी मैरिज होए नू थोड़ा टाइम हुंदा, बच्चे छोटे हुंदे ने, हुण साल दे बच्चे नू छड्ड के माँ नहीं बाहर जा सकती, कैनेडा नहीं जा सकती, वो एक बहुत वड्डी कन्फ्यूजन है। सो स्वीडन सानू अलाउ करता है कि सेम फ्लाइट दे विच सेम डे मदर हर हसबेंड एंड किड्स सेम डे दे कैन गो स्वीडन, और इंडिया तो ही टैंपरेरी रेजिडेंट परमिट थानू इंडिया तो ही मिलेगा। और स्वीडन का वीज़ा जिदा सानू पता है शेनिगर वीज़ा है, और 26 कंट्रीज दे विच तुसी ट्रैवल कर सकते हो विद द सेम वीज़ा। एक्सटेंडेबल वीज़ा हुंदा है, उत्थे जाके तुसी बिजनेस खोलोगे तो तुहानू बिजनेस वीज़ा कन्वर्ट हो जाएगा, PR दे चांसिस होर ब्राइट ने, और उत्थे जाके तुसी अपनी फील्ड जॉब करते हो तो आने वाले टाइम दे विच PR ईजली लै सकते हो तुसी स्वीडन दी। होर भी बहुत सारे बेनीफिट्स ने, एनवायरमेंट बहुत अच्छा है, अर्निंग बहुत अच्छी है। सो जिस तरह आप देखते हैं इंडिया दे विच डे बाय डे हालात बड़े माड़े हो रहे ने, हाईली क्वालिफाइड जिहड़े स्टूडेंट्स ने लोग ने उन्होंने जॉब्स नहीं मिल रही, मिल रही तो 10,000, 20,000, 25,000, बट स्वीडन दे विच अगर तुसी एवरेज ईयरली सैलरी नैट ते भी गूगल करो तो 46 लाख है कि 1 परसन कैन अर्न अप टू 46 लाख ऑन एन एवरेज, इंडियन की मैं गल कर रहा हाँ। सो लिमिट यदि कोई भी नहीं है, सो अगर तुसी काबल हो, बाहर जाना चाहते हो, गैप है, लो बैंड है और हाई क्वालिटी एजुकेशन गेन करना चाहते हो तो सानू जरूर मिलो। विन योर इंग्लिश ते आओ, साडा ऑफिस जगराओं दे विच है, ओपोजिट कनेडियन पिज़ा, ओपोजिट सोनालिका ट्रैक्टर एजेंसी, रायकोट रोड जगराओं। सानू मिलो, साडे दित्ते गए नंबर ते संपर्क करो, वी विल डू फ्री असैसमेंट। असी असैसमेंट दा कोई भी चार्ज नहीं लवांगे तुहाडे तों। स्वीडन दी असैसमेंट जो भी होएगी, की तुसी उहदे लई एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो, नहीं अप्लाई कर सकते, या किदां अप्लाई कर सकते हो, वी विल गाइड यू एवरीथिंग। स्पाउस की गल करिए, मान लो किसी लड़की ने वीज़ा लगाता और उसके हसबैंड भी उसके नाल जा रहे हैं, बच्चे भी जा रहे हैं, वो जो हसबैंड ने वो स्टडी तो नहीं करेंगे, वो कितना टाइम वर्क कर सकते? बहुत अच्छा तुसी क्वेश्चन पूछा। सो जेडे मेन एप्लीकेंट होंगे जिमें स्टूडेंट वीज़ा, उन्होंने तो वर्क राइट्स मिलनगे ही मिलनगे, उसके स्पाउस नू भी मिलनगे। सो दोनों जने काम कर सकते हैं स्वीडन दे विच, देर इज़ नो वर्क रिस्ट्रिक्शन, जिमें कैनेडा च वर्क रिस्ट्रिक्शन ने या होर कंट्रिया दे विच भी है, स्वीडन विच ऐसा कोई वर्क रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तुसी तुहाडा स्पाउस फुल टाइम काम कर सकते हो ड्यूरिंग योर स्टे। इनकम की गल की तुसी, जिस तरह उस तरह वर्क किस तरह के उत्ते अवेलेबिलिटीज है, किस तरह के वर्क उत्ते मिल जाते हैं, जिस तरह न्यूजीलैंड की काफ़ी गल उड़ी हुई है भी उत्ते भेड़ा चारनिया पैंदियां जाके, कि स्वीडन दे विच भी या फल तोड़ने पैंदे, मुश्किल वाले काम करने पैंदे? देखो ਇਹ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਕਾਬਲੀਅਤ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਬਲੀਅਤ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਰੋਂਗ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਫਾਲਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਇਹ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨਸ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਐਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਕੀ ਨੇ। ਹੁਣ ਜੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਸਵੀਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਰ ਦੈਨ 80% ਜਿਹੜੇ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸਪੀਕਰ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਤਾਂ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਬੈਰੀਅਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈਂਗੁਏਜ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਯੂ ਆਰ ਗੁੱਡ ਐਟ ਦੈਟ, there are lots of opportunities, deliveries hai, factories de vich work hai, bakeries hai, office work hai, receptions ne, agar thodi koi technical knowledge hai medical de related, IT de related, you can open your IT company over there, website banani aandi hai tuhanu, ya tuhanu hor koi acche profession de vich ho, you can go into that field. So agar dekho kam abroad de vich jo vi mile sanu karna chahida hai, so main hi manda, main 4 saal Canada